हेलो गाइस, मैं हूं अमनुल्लाह और आप लोग देख रहे हो मेरा सुपर टिप्स वीडियो यूट्यूब चैनल। आज हम आपको बताने वाला हो एक न्यू एक्स रिकॉर्डर ऐप्स में न्यू अपडेट आया उसके बारे में। एक्स रिकॉर्डर ऐप्स में स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ साथ जो वॉइस रिकॉर्डिंग हमारा आती थी वो अब नहीं हो रहा है। जैसे हम मान लो फ्री फायर पबजी खेलता हूँ, हमारा स्क्रीन रिकॉर्डर हो जाता है लेकिन हमारा वॉइस नहीं आता है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? एक्स रिकॉर्डर ऐप्स में जाना पड़ेगा। सेटिंग में तुम लोगों को मुझको कुछ दिखाना पड़ेगा, वो देखो और मैं जैसा करता हूँ वो करो, तुम्हारा भी स्क्रीन रिकॉर्डर के साथ साथ वॉइस रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, इसके लिए पहले आपको चले जाना होगा हमारे फ़ोन पे। चलो चलते हैं हमारा फ़ोन पे। आ गया हम हमारा फ़ोन की स्क्रीन में आने के बाद एक्स रिकॉर्डर ऐप्स को ढूंढना पड़ेगा। ये मेरा एक्स रिकॉर्डर ऐप्स कहाँ है? हाँ, मेरा एक्स रिकॉर्डर ऐप्स में जाना पड़ेगा। एक्स रिकॉर्डर ऐप्स में चला गया, तुम भी तुम्हारा फ़ोन की एक्स रिकॉर्डर ऐप्स में जाओ। उसके बाद नीचे देखो राइट साइड में जो सेटिंग का आइकन है, इधर क्लिक करो। इधर जाने के बाद तुमको ऑडियो और स्क्रीन रिकॉर्डर दोनों ही चाहिए। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? रिकॉर्ड ऑडियो जहाँ पर लिखा है ऊपर में, एकदम ऊपर में, इधर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद देखो म्यूट माइक्रोफोन, इंटरनल ऑडियो, इंटरनल एंड माइक्रोफोन। तुम इंटरनल एंड माइक्रोफोन को क्लिक करो और तुम्हारा फ़ोन में माइक्रोफोन है, तुम चूज़ करो इंटरनल एंड माइक्रोफोन। लेकिन एक बात याद रखना, ये सिर्फ एंड्रॉयड 10 वर्जन में ही सपोर्ट करेगा, नहीं तो ये तुम्हारा फ़ोन में नहीं होगा। ओनली स्क्रीन रिकॉर्डिंग होगा और वॉइस नहीं आएगा। एंड्रॉयड 10 इधर लिखा ही है, तुम्हारा फ़ोन में देख लो। ओनली सपोर्ट एंड्रॉयड 10 एंड अबव। योर ऐप और गेम शुड ऑल्सो सपोर्ट इंटरनल ऑडियो रिकॉर्डिंग। एंड्रॉयड 10 वर्जन में ही ये सपोर्ट करेगा। इंटरनल एंड माइक्रोफोन को सपोर्ट करो। इंटरनल एंड माइक्रोफोन को इंटरनल एंड माइक्रोफोन को चूज़ करो। चूज़ करने के बाद तुम इसको ही रख दो। इसके बाद बैक आ जाओ। बैक आने के बाद देखो तुम्हारा ऑडियो और साउंड और स्क्रीन रिकॉर्डर दोनों ही होगा। तुम्हारा वॉइस भी आएगा, स्क्रीन रिकॉर्डर भी होगा। चेक करके देख लो। लेकिन एक बात याद रखो, ये सिर्फ एंड्रॉयड 10 वर्जन में ही होगा। ठीक है भाई, चलता हूँ। दिखा दिया हम कैसे स्क्रीन रिकॉर्डर ऐप्स में वॉइस और स्क्रीन रिकॉर्ड एक साथ कर पाओगे। जिसको हमारा वीडियो अच्छी लगे वो एक लाइक कर दो, जिसको बहुत अच्छी लगे वो एक कमेंट कर दो। हमारा वीडियो रेगुलर पाने के लिए सब्सक्राइब करो हमारा चैनल को, और तुम्हारा दोस्त को भी ये मदद चाहिए तो उसको शेयर कर दो। और एक इम्पॉर्टेंट बात, बहुत इम्पॉर्टेंट बात, ये सिर्फ एंड्रॉयड 10 वर्जन में ही सपोर्ट करेगा, नहीं तो नहीं होगा। ठीक है भाई, चलते हैं नेक्स्ट वीडियो।